ये नस्ल कौन सी आ गई? ये गदरी राठी जी। गदरी राठी। हाँ जी। कौन से ब्यांत में ब्याई हुई है भाई साहब? सेकंड टाइमर जी। अच्छा, दूसरे ब्यांत में ब्याई हुई है। बच्चे के पीछे नीचे बछड़ी है जी। पीछे लोटरी। हाँ जी। पीछे बछड़ी लेके आए। और ब्याई को कितने दिन हुए इसको? आई ब्याई को 3 दिन हुए जी। 3 दिन हो गए। हाँ जी। अगर कोई भाई जैसे आपसे गाय पसंद करता है तो मिल्किंग कितने दूध की करवा दोगे? 14 लीटर की मिल्किंग चेक 14 लीटर की मिल्किंग करवा दोगे। हाँ जी। तो इसकी अच्छी सी कीमत बता दो भाई साहब। अच्छी सी कीमत 65,000 रुपए। 65,000 रुपए। हाँ जी। ठीक है, मात्र 65,000 रुपए कीमत है। अगर किसी भाई को गाय पसंद है, नंबर भाई साहब के स्क्रीन पर चल रहे हैं। जो भाई ऑफलाइन आता है तो उससे 2200 की छूट है। जो भाई ऑनलाइन गोमाता खरीद रहा है इससे 2100 रुपए की छूट है। बाकी भाई साहब बोल रहे हैं मांस मान और करा देंगे। हाँ जी। ठीक है जी, अगली गोमाता की और डिटेल दो भाई साहब।